भाई मैंने 4 GB रैम वाला लैपटॉप ले लिया, अब ऑफिस वाले बोल रहे हैं 8 GB लैपटॉप लगेगा। अब क्या करूं, 50,000 रुपए लग गए हैं। अब क्या नया लैपटॉप लेना पड़ेगा मुझे? चैनल को सब्सक्राइब कर ले, नहीं तो ट्रिक भूल जाएगा। दोस्तों, यदि आप भी अपने कंप्यूटर या लैपटॉप की रैम बढ़ाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में कौन सी रैम लगी। रैम टाइप देखने के लिए आपको यहाँ पे स्टार्ट मेन्यू पर राइट क्लिक करना है, यहाँ पे टास्क मैनेजर पे क्लिक करना है। टास्क मैनेजर पे क्लिक करने के बाद परफॉर्मेंस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि आपके जो सिस्टम में कौन सी रैम लगी है। ये हमारे सिस्टम में DDR3 8 GB रैम लगी है। यहाँ से देखकर आपको सेम रैम परचेज कर लेनी है। लैपटॉप को ओपन करके देखना है कितने रैम के पोर्ट है। अगर 2 रैम के पोर्ट है तो आप 2 रैम एक साथ लगा सकते हैं। आपको ज्यादा मेमोरी वाली रैम बाय करके और लगा सकते हैं, अपने लैपटॉप या कंप्यूटर की रैम बढ़ा सकते हैं।